मैं डरता मैनू पता सी जिवें तुसीं देख सकते हो रोक ट्रैवलर अपना फस गया है। आपां जस्ट इहदे नाल ऑफ रोडिंग कर रहे सी अज, बट पता नहीं सी कि इत्थे पानी डूंगा है। सो हुण आपां इह कढदे हां। इहदे कढण दे लई आपां ने ट्रैक्टर भी लैके आंदा है। ट्रैक्टर दा ते रोक ट्रैवलर नूं आपां ने एक ही ट्रांसमीटर दे नाल बाइंड कीता है। सो आपां नूं ट्रैक्टर दे जिहड़ा टोचन है वो अगे बंपर ते पाना पैना है इहनूं बैक खिच्चण दे लई। ट्रैक्टर के नाल देखते हैं कि अपना जो रोक ट्रैवलर है वो निकलता है कि नहीं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखियो। तो जो वीडियो चंगी लगे तो अपने चैनल को लाइक सबसक्राइब तो शेयर करना ना भूलियो। ट्रैवलर तो अपने कढ़ लिया अपने ट्रैक्टर के नाल। जिथे अपना रोक ट्रैवलर फसे सी हुण आपां उत्थों अपना ट्रैक्टर कढ़ के देखते हैं कि ट्रैक्टर अपना निकलता है कि नहीं। जिवें तुसीं देख सकते हो ट्रैक्टर अपना बिल्कुल पास है, कोई दिक्कत नहीं। ऑफ रोडिंग वास्ते बहुत वधिया है। बट रोक ट्रैवलर के टायर पतले होने करके वो इत्थे फस गया सी। ट्रैक्टर अपना बिल्कुल स्मूथली जा रहा है। तो जो वीडियो चंगी लगे तो अपने चैनल को लाइक सबसक्राइब तो शेयर करना ना भूलियो।